साउंड इफेक्ट्स। बीबी की तरह होते हैं, भारी हो तो प्रॉब्लम, हल्का हो तो प्रॉब्लम। चाहे बीबी हो या गर्लफ्रेंड, अगर वो यूनिक और फ्री है तो क्या बात। लड़कियां नहीं, साउंड इफेक्ट्स। साउंड इफेक्ट्स क्या है? एक ऐसा चीज जो वीडियो में जान डाल देता है। अब इस वीडियो को अगर हम बिना साउंड के प्ले करें तो कुछ ऐसा दिखता है। बट साउंड इफेक्ट्स मिलने से ज्यादा मुश्किल है उसे क्रिएटिवली यूज करना। पर साउंड इफेक्ट्स को क्रिएटिवली यूज करना एक गेम की तरह है जिसके बहुत सारे लेवल्स होते हैं और उनमें से सबसे पहले आता है अब म्यूजिक, बीट्स, एपिडेमिक साउंड, आर्ट लिस्ट, ये सारी पेड ऑप्शंस तो है ही, लेकिन हम बात करने वाले फ्री की चीजों की। अब हेडफोन्स हो या स्पीकर्स, फ्री का माल कानों पे नहीं लगता। गलत, साउंड इफेक्ट्स में ऐसा नहीं है। तुम्हें ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएगा जहां पे तुम्हें फ्री का साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा जो कि है यूनिक एंड दे आर ऑसम। अब चलो चलते हैं पहले लेवल पे जो कि है, अब ये वीडियो देखो। इसमें हर एक साउंड लाएगा कि जो तुम देख रहे हो उसी का साउंड है, लेकिन ये है ग्लिच साउंड एंड दिस इज इम्पैक्ट। ये है खून का साउंड, ब्लड। ऐसे बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स होते हैं जिसे तुम ट्रांजिशंस या फिर टेक्स्ट पे क्रिएटिवली यूज कर सकते हो। अब साउंड इफेक्ट्स हम कहाँ पे ढूंढते हैं? जहाँ पे साउंड इफेक्ट्स मिले, कॉपीराइट नहीं। तो सबसे सेफ ऑप्शन से लेकर थोड़ा दिमाग लगाने वाला ऑप्शन पे भी जाऊंगा, लेकिन ज्यादा सेफ खेलने पर ना फील और मजा दोनों खत्म हो जाता है। इट्स लाइक क्रिकेट। तो सबसे पहला आता है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी में तुम्हें दुनिया भर का साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, लेकिन छोटा है स्टॉक बट सेफ है। यहाँ पे तुम्हें क्रिएटिवली यूज करना है, अपना ब्रेन को लगाना है, थोड़ा सा क्रिएटिविटी लगाना है, वही हट के सोचना है तुम्हें। बाद में मैं एडिटिंग में दिखाने वाला हूँ कि तुम हट के एडिटिंग में कैसे सोच सकते हो। नाउ चलते हैं थोड़ा सा डीप। यहाँ पे तुम्हें दुनिया भर की सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा, साउंड इफेक्ट से लेके फील तक। बस जो भी सर्च करो एंड में लगा दो रॉयल्टी फ्री। इफ यू गाइस हैव नोटिस्ड कि कुछ साउंड्स ऐसा होता है कि बिल्कुल सुनने में नॉर्मल लगता है, बिल्कुल नॉर्मल रिकॉर्डेड है, लेकिन बीच बीच में कुछ ऐसा साउंड्स आता है जो सुनने में बहुत ही ऑसम लगता है और वीडियो में यूज करने के लिए कमाल का है। जो एम्बियंस रिलेटेड होता है ना, एम्बियंस नॉइस, एम्बियंस साउंड इफेक्ट, उससे ज्यादा यूज करने की कोशिश करो, बहुत सिनेमैटिक लगता है। साउंड क्लाउड, वही रॉयल्टी फ्री लिख के सर्च करो, यहाँ पे भी तुम्हें बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा। पिक्साबे साउंड क्लाउड की तरह ही सिमिलर है, वही रॉयल्टी फ्री लिख के सर्च करना, दुनिया भर का साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, बहुत बड़ा स्टॉक है, एक बार देख लेना। बट है हम इंडियंस, एक के साथ 10 फ्रेम मिले तो अच्छा। कुछ लॉस की वजह से बीबी पे अप्लाई नहीं होता, बट साउंड इफेक्ट से शादी थोड़ी करोगे। ऐसे ही आता है हमारा सेकेंड पॉइंट जो कि है साउंड इफेक्ट्स को तुम कहाँ पे यूज करोगे? एडिटिंग पे ही ना। तो साउंड इफेक्ट्स को ही एडिट क्यों नहीं? ये नॉर्मल है। अब इसे कैपकट में लेके ऑडियो इफेक्ट्स में जाके अलग अलग ऑडियो इफेक्ट्स लगा के देखो, साउंड एक बार, मजे बार बार। ऐसे ही तुम साउंड इफेक्ट्स के साथ छेड़छाड़ करके उसका अलग अलग वर्जन्स बना सकते हो। साउंड इफेक्ट एक बार, फिर उसे एडिट करके बनाओगे 10, फिर उससे व्यूज छापोगे 10,000। बट जैसा कि मैंने कहा था कि है हम इंडियंस, एक के साथ 10 फ्रेम मिले अच्छा, तो स्टैक द साउंड, एक के साथ एक के ऊपर एक लगा दो। जैसे कि एक बेस है जो कि एक एम्बिएंट साउंड है, उसके ऊपर मूवमेंट के हिसाब से पत्तों का साउंड, उसके ऊपर फुटस्टेप का साउंड। अब देखो कैसा दिखता है। इसीलिए स्टैक द साउंड। बट साउंड इफेक्ट्स के साथ साथ म्यूजिक चुनना भी एक बहुत भारी काम है। ट्रेंडिंग में जो भी म्यूजिक है उसे उठा लो, या फिर अगर म्यूजिक का नाम नहीं पता तो सजम या फिर यूट्यूब की म्यूजिक सेक्शन में जाके
उस म्यूजिक को सुना दो, म्यूजिक तुम्हारे सामने आ जाएगा। तो स्टैक साउंड के ऊपर लगाओ अपना म्यूजिक एंड एंजॉय योर एडिट।